ओके सो आज के एक्सपेरिमेंट में हम ल्यूनी एक्सप्रेस रॉकेट के ऊपर ये म्यूज़िक चक्कर जो कि विस्लिंग व्हील्स है इसको फिट करेंगे और देखेंगे ये आकाश में कितनी आवाज़ करता है। तो मैं इसको हटाकर इसके ऊपर ये वाला सेट करके आपको दिखाता हूँ। सो हमारा रॉकेट अभी तैयार है, तो चलिए अभी इसको टेस्ट करके देखते हैं।